नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है देव टेक्निकल वाइन चैनल में। ये अब आपके सामने है डेल का वोस्ट्रो T550। इसमें हम SSD लगाएंगे 128 GB की। इसका प्रोसेस देखिए। सबसे पहले बैटरी को रिमूव कर देंगे और स्क्रूज मैंने ऑलरेडी ओपन किए हुए थे, जो भी हैं। इसको ओपन करने के बाद ये बैक पैनल जो है इसको ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से दिखता है। ये यहाँ से दे रखा है। ये ओपन कर दिया। ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। ये पुरानी वाली हार्ड डिस्क जो लगी हुई है, जो आजकल विंडो 10 या विंडो 11 में काम नहीं करती है। बहुत स्लो प्रोसेस काम करती है। इसकी 2 रैम लगी हुई है, 2 GB की 4 GB है ये। और ये इसका DVD राइटर। इसका DVD राइटर का पैनल खोलने के लिए आजकल के जो लैपटॉप आते हैं वो बाहर उनका स्क्रू होता है। इसमें ये अंदर स्क्रू दिया हुआ है। ये पैनल ओपन करने के बाद में ये स्क्रू ओपन करेंगे यहाँ से इसका DVD राइटर का, और इसको यहाँ से खींच के बाहर निकाल देंगे। ये इस तरीके से बाहर निकलता है। इजीली ये बाहर निकल जाता है। ये इसका लैपटॉप का दूसरा तरीका है SSD इंस्टॉल करने का। ये बहुत इजी तरीके से हो जाती है। अमूमन आप भी कर सकते हो, या आपके फ्रेंड्स वगैरह आसपास में उनकी हेल्प वगैरह कर सकते हो। ये मॉडल है इसका। मेरे इसी तरह के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। ये मैं पहले इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लास्ट में टाइम नहीं मिलता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इसका। इसको आप ओपन कर लें। इसको ओपन करने के बाद मैं आपको बताऊंगा आगे इसको ये पार्ट कैसे वापस काम आता है। ये हमारी 120 GB हार्ड डिस्क टैकी की। ये भी साटा हार्ड डिस्क है। इसको साटा हार्ड डिस्क बोला जाता है, और ये KD बोलते हैं इसको, जो DVD राइटर की के ही शेप में होता है। और ये इसका पैनल है जिसमें साटा जो SSD हार्ड डिस्क है वो उसमें लग जाएगी। ये देखिए, ये इस तरह से इसमें लगा देंगे। अब जो वो मैंने DVD राइटर का जो मेन पार्ट बताया था मैंने आपको, जो अभी काम आएगा अपने, उसका भी आपको बता देता हूँ मैं। ये लगाने के बाद इसकी नीचे की तरफ स्क्रूज लगाने होते हैं, इसके साथ ही आते हैं। ये 4 स्क्रूज लगा देंगे हार्ड डिस्क को फिट करने के लिए। ये इस तरीके से लगा देंगे। गाइस, अगर आपके KD में इस तरह से हार्ड डिस्क इंस्टॉल करने के बाद भी अगर डिटेक्ट नहीं करे आपकी हार्ड डिस्क, तो आप जो पुरानी जो जिस जगह हार्ड डिस्क लगी हुई थी उसमें भी आप इस हार्ड डिस्क को इंस्टॉल करके उस पुरानी वाली हार्ड डिस्क को उस KD में इंस्टॉल कर सकते हैं। क्योंकि इसमें ये जो मेन पार्ट है इसका, ये यहाँ पर इसको लगाते हैं। पुरानी वाले जो DVD राइटर था, ये देखिए, ये पुराना वाला DVD राइटर, इसका ये जो मेन पार्ट यहाँ से निकाल के हमने इसको यहाँ पर लगा दिए। ये लैपटॉप में अंदर स्क्रू की जगह काम करता है ये, जो कि इसमें आता नहीं है। तो यहाँ से इसको पार्ट को निकाल के इसमें लगाना पड़ता है इसको ऐसे। तो जो मैं आपको बता रहा था कि अगर KD के अगर आपकी हार्ड डिस्क डिटेक्ट नहीं करे, वहाँ से बूट नहीं हुए, तो आप डायरेक्ट जहाँ पे पुरानी वाली हार्ड डिस्क लगी हुई है उसमें आप लगा सकते हो, और पुराने वाली हार्ड डिस्क को KD में लगा सकते हो। अभी हमारे तैयार है फिट होने के लिए। ये इस तरीके से जैसे हमने उस DVD राइटर को निकाला था, ये भी हमारा एज ए DVD राइटर की जैसे की जगह लगा देंगे इसको, KD को।
और ये जहाँ इसका स्क्रू आना था, ये देखो एकदम परफेक्ट बिल्कुल फिट हो गया है। और इसको स्क्रूज की जैसे कि हेल्प से इसको टाइट कर देंगे, कस देंगे इसको। ये तैयार है, ये देखिए। और इसका ये लगाने के बाद बैक पैनल सब फिट करने के बाद में एक बार इसको चेक कर लेंगे हार्ड डिस्क डिटेक्ट हुई या नहीं हुई। ये गलती से विंडो पे आ गया था क्योंकि ये हार्ड डिस्क वहाँ से बूट नहीं हो रही थी, इसलिए मैंने आपको कहा था कि इसको आप वहाँ से भी लगा सकते हो हार्ड डिस्क को। ये देखिए, ये वॉस्ट्रो 3550, ये कोर i5 का है। ये यहाँ पे देखिए टैकी 128 GB ये इसमें शो हो गया। और ये सेकंड जनरेशन का लैपटॉप है, कोर i3, सॉरी ये i3 है। ये इस तरह से आप इसको इजीली, और लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने दिया हुआ है वीडियो, वो भी आप देख सकते हैं।